कोल्ड्रिफ कॉफ सिरप को लेके एक बहुत बड़ी चिंताजनक खबर सामने आई है। उज़्बेकिस्तान में एक सिरप के इस्तेमाल के बाद 14 बच्चों की मौत हो गई, जिसके बाद तमिलनाडु और मध्य प्रदेश में इसकी जांच शुरू हुई। रिपोर्ट के मुताबिक कोल्ड्रिफ बनाने वाले स्ट्रेसन फार्मास्यूटिकल के फैक्ट्री में 350 से ज़्यादा रूल्स का उल्लंघन पाया गया, जैसे कि गंदे और रस्टेड मशीन्स, खराब फिल्टर्स और नॉन फार्मा ग्रेड केमिकल्स का यूसेज। लैब टेस्ट में सिरप में एक जहरीला केमिकल भी मिला जिसे डाइथिलाइन ग्लाइकॉल मिला, जो इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है और पीने पर जानलेवा भी साबित हो सकता है। अब मध्य प्रदेश और तमिलनाडु ने इस सिरप की बिक्री पर रोक लगा दी है। कई बॉटल सीज भी कर दी गई हैं और एक डॉक्टर के खिलाफ FIR भी दर्ज की गई है। CDSCO ने 6 राज्यों में रिस्क बेस्ड इंस्पेक्शंस भी स्टार्ट कर दिए हैं। अब ये तो हो गई खबर, लेकिन बात अभी कंप्लीट नहीं हुई है। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं अंशिका और आज हम बात करेंगे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर। अपने बच्चों को कॉफ सिरप देने से पहले कौन सी जरूरी बातें ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले डॉक्टर की सलाह जरूरी है। सबसे पहले तो कभी भी बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के बिना बच्चे को कोई भी कॉफ सिरप ना दीजिए। हर कॉफ सिरप हर बच्चे के लिए सेफ नहीं होता और कुछ मेडिसिन उनके लिए हार्मफुल भी हो सकती हैं। डोज और एज का ध्यान रखें। हमेशा सिरप की डोजेज और बच्चे की उम्र का ध्यान रखें। लेबल पर जो डोज लिखा है उसी हिसाब से मेडिसिन दें। ओवरडोज से बच्चे की हेल्थ खराब हो सकती है। कॉफ सिरप के इंग्रेडिएंट्स जरूर चेक करें और अगर बच्चे को किसी चीज से एलर्जी है तो वो इंग्रेडिएंट अवॉइड करें। अगर डाउट हो तो डॉक्टर से पूछना सबसे सेफ रहेगा। एक्सपायरी डेट चेक करना मत भूलिए। हमेशा सिरप की एक्सपायरी डेट चेक करें। एक्सपायर्ड मेडिसिन देना बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। साइड इफेक्ट्स पर नजर रखें। अगर सिरप देने के बाद बच्चे को वॉमिटिंग, एलर्जी या अनयूजुअल सिम्टम्स दिखाई दें तो तुरंत डॉक्टर से कांटेक्ट करें। इंपॉर्टेंट रिमाइंडर ये है कि बच्चों को कभी भी ओवर द काउंटर कॉफ सिरप्स बिना डॉक्टर के एडवाइस के मत दीजिए, क्योंकि वो उनके लिए हार्मफुल हो सकती हैं। दोस्तों, अपने बच्चों की सेहत सबसे ज़रूरी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और फिट तक को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।